मेरा नाम है राजेश रामचंद्र अवगड़े, शारीरिक शिक्षण शिक्षक, कविता गायकवाड़, हिंदी क्रमांक 1। बच्चों, आज इस वीडियो में हम एक नया स्किल सीखने जा रहे हैं। एक नया आइटम जिसको कहते हैं लेजिम। तो लेजिम आज हम लोग सीखने जाएंगे। लेजिम एक ऐसा प्रकार है जो आप बहुत जगह पर आपने देखा होगा। आपने किसी मेरोनक में देखा होगा, कहीं किसी कार्यक्रम में इसका प्रत्यक्ष करते हुए बच्चों को देखा होगा। बहुत अच्छा डांस प्रकार इसके साथ किए जाते हैं। बच्चों के लिए जो स्कूल लेवल में जो लेजिम प्रकार है, तो उसके मुख्य करके 2 प्रकार बताए जाते हैं। एक होता है दक्खनी लेजिम और दूसरा होता है बड़ौदा लेजिम। तो सबसे पहले जानेंगे लेजिम के बारे में और उसके प्रकार के बारे में, और उसके प्रकार में हम लोग क्या क्या आज सीखने वाले हैं उसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। सबसे पहले देखेंगे लेजिम ये कैसी होती है, उसकी बनावट कैसी होती है। लेजिम को अगर आप देखेंगे तो उसमें एक बड़ी डंडी आपको दिखाई देगी और एक छोटी डंडी आपको दिखाई देगी, और बीच में इस प्रकार से ये लोहे की कड़िया है और उसको इस प्रकार से ये चकती वहाँ पर लगाई गई है। तो लेजिम का जो बड़ा वाला डंडा है उसको आपको बाएं हाथ में पकड़ना होता है, और छोटी वाली डंडी है उसको दाहिने हाथ में इस प्रकार से पकड़ना होता है। छोटी वाली डंडी को बाएं हाथ से आपको बाएं हाथ की जो लकड़ी है उस पर आपको पटकना होता है। इसका जो आवाज़ आता है वही आपको जो भी प्रकार है, जो भी आपको उसमें डांस करना है उसके लिए वो का मज़ा देता है। लेजिम ऐसा प्रकार है जो एक बार वो करने के लिए शुरू कर दे तो करने वाला आदमी थकता नहीं है, ये इसकी खासियत है। तो आइए जानते हैं हम लोग लेजिम के किस प्रकार से कितने प्रकार है और इसमें हमें आज क्या क्या करना है। ओके, लेजिम में कुल मिलाकर इतने प्रकार है, 4 प्रकार है। उसमें पहला वाला जो है उसका नाम है दक्खनी लेजिम। दक्खनी लेजिम को सातारा लेजिम या घाटी लेजिम भी कहते हैं। तो इसके प्रकार आज हम लोग देखने वाले हैं। उसके बाद है दूसरा प्रकार बड़ौदा लेजिम, ये भी हमारे अभ्यासक्रम में है, इसको भी हमें सीखना है। तीसरा जो प्रकार है इन दोनों का मिक्सअप करके है एक अलग सा प्रकार बनाया गया है जिसका नाम है एशियन लेजिम, जो कहीं पर मेरोनक में आपको देखे होंगे उसमें किए जाते हैं। और आखिरी प्रकार है एनएफसी। तो ये भी प्रकार आपको मतलब मेरोनक या कोई डांस प्रकार है उसमें ये किया जाता है। स्कूल लेवल में अगर आप देखेंगे तो ये 2 ही प्रकार लेजिम में किए जाते हैं और इसमें ही हमें ध्यान देना है। तो आज हम लोग दक्खनी लेजिम इसके कुछ प्रकार देखने वाले हैं। तो आइए देखते हैं दक्खनी लेजिम में कितने प्रकार है। दक्खनी लेजिम आज हम लोग देखने वाले। तो दक्खनी लेजिम का पहला प्रकार जो है जिसका नाम है 8 आवाज़। 8 आवाज़ मतलब 8 अंकों में किया जाने वाला प्रकार है। और उसके बाद वाला प्रकार है आगे पाव। इसके आगे भी बहुत सारे प्रकार हैं, जैसे कि पीछे पाव है, आगे पीछे पाव है, पवित्रा है, वज्रधर बैठक 1 है, वज्रधर बैठक 2 है, सादे बैठक है, उसके बाएं चक्र, दाहिने चक्र, ऐसे बहुत सारे प्रकार है। लेकिन आज केवल 2 ही प्रकार पर हम लोग कॉन्सेंट्रेट करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं ये प्रकार कैसे करना और इस प्रकार से पहले हमें क्या क्या करना है। ओके बच्चों, इस प्रकार से लेजिम तो मेरे पास है, घर पर आपके पास इस प्रकार से लेजिम नहीं होगा। तो आपने क्या करना है, लेजिम कैसे बनाना है। मेरे पास मैंने एक लेजिम बनाया है इस प्रकार से। मेरे घर पर डांडिया की एक लकड़ी थी और एक छोटी वाली लकड़ी मुझे मिली, और बीच में मैंने उसको रस्सी बांधी है और इस प्रकार से मैंने उसकी लेजिम तैयार की है। तो इस प्रकार से आप भी घर पर लेजिम तैयार कर सकते हैं और उसके साथ लेजिम का प्रकार करके बता सकते हैं। इसमें भी आपको लेजिम के सारे प्रकार आप इसमें कर सकते हैं। तो घर में इस प्रकार से आपने डंडी लेनी है और रस्सी बांधकर आपका खुद का लेजिम तैयार करना और प्रैक्टिस करना है। अभी हमें देखना है सबसे पहले कि लेजिम प्रकार शुरू करने से पहले लेजिम को किस प्रकार से पकड़ना है, उसके साथ पोस्चर स्थिति, आराम स्थिति तथा लेजिम स्कंध ये कैसे करना है। सबसे पहले लेजिम स्कंध मैं आपको बता रहा हूँ। लेजिम आपके बाएं हाथ में बाएं कंधे पर होगा, इसको कहते हैं लेजिम स्कंध। लेजिम की छोटी डंडी आगे और बड़ी वाली डंडी पीछे रहेगी, इसको कहते हैं लेजिम स्कंध। स्कंध मतलब कंधा। तो लेजिम स्कंध से आपको सबसे पहले लेजिम आराम करना है। तो वो कैसे करना है ध्यान दीजिएगा, काउंटिंग मेरे लिए। क्लास लेजिम आराम 1 2
3 4। लेजिम स्कंद 1 2 3 4। इस प्रकार से 4 काउंट में लेजिम स्कंद तथा लेजिम आराम किया जाता है। अब हमें देखना है लेजिम होशियार। प्रकार शुरू करने से पहले हमें लेजिम होशियार करना होता है, होशियार स्थिति लानी होती है। तो लेजिम होशियार कैसे करना है ध्यान दीजिएगा। मेरे लिए ऑर्डर प्लस लेजिम के लिए होशियार। 1 दाहिने से छोटी वाली डंडी पकड़ना। 2 धनुष बाण की तरफ स्थिति, दाहिना हाथ सीधा, बायां हाथ सीधा और दाहिने से छोटी वाली डंडी पकड़ के खींचना है। 3 लेजिम को आड़ा करना है, लेजिम को इस प्रकार से बंद करना है, छोटी वाली डंडी बड़ी डंडी पर प्लस चिन्ह में लाना है और दाहिने वाले कमर की बाजू साइड में रखना है। जब आप दाहिनी साइड रखेंगे तो जो बड़ी वाली डंडी है वो अपने बेल्ट पैरेलल होना चाहिए, कमर के पैरेलल होना चाहिए। इस प्रकार से दाहिनी ओर रखना है। ये हो गया होशियार स्थिति। अब होशियार से आपको करना है लेजिम स्कंद। 1 2 3। फिर से एक बार बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। लेजिम होशियार 1 2 3। लेजिम आराम 1 2 3। ओके, आपको लेजिम स्कंद समझ में आया, लेजिम आराम समझ में आया और लेजिम के लिए होशियार ये स्थिति को समझ में आई। अब हम लेजिम स्थिति से प्रकार की ओर जाने वाले। हमारा पहला प्रकार है दक्कन लेजिम का 8 आवाज। लेकिन 8 आवाज शुरू करने से पहले हमें 2 आवाज तथा पहले 4 आवाज का प्रैक्टिस करना होगा और तभी हम लोग 8 आवाज की ओर जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको करने जा रहा हूँ 2 आवाज, लेजिम को खोलना तथा बंद करना। मैंने लेजिम अपनी दाहिनी ओर पकड़ी हुई है, लेजिम को खोलना है और बंद करना है। 2 आवाज 1 2 1 2 1 2। जहां पर मैंने लेजिम पकड़ी है वहां से मुझे दाहिने हाथ को केवल नीचे लेकर जाना, छोटी वाली डंडी को नीचे लेकर जाना, खोलना है। 1 और 2 को सिर्फ लेजिम को बंद करना है। बंद करते वक्त छोटी वाली डंडी बड़ी वाली डंडी पर पटकना है। 2। ये हो गया 2 आवाज। अब इसके बाद हम लोग को करना है 4 आवाज। कैसे करना है ध्यान दीजिएगा। मेरे लिए ऑर्डर 4 आवाज शुरू। 1 2 3 4। 1 2 3 4। 1 2 प्लस कम 1 2। अब 4 आवाज आपको कैसे करना है। 4 आवाज में दाहिनी ओर वाली जो लेजिम है वह बीच में लाकर खोलना है। 1 दूसरे अंक पर बाएं जगह पर ले जाकर, बाएं कमर पर ले जाकर उसको बंद करना है। 2 आपकी कोनी जो है, एल्बो कोनी जो है वो ऊपर की तरफ उठनी चाहिए इस प्रकार से। तीसरे अंक पर फिर से आपको बीच में खोलना है। 3 4 को दाहिनी ओर बंद, 4 ये एल्बो बाहर। तो ये ध्यान में रखना है। फिर से एक बार देखिए 4 आवाज किस प्रकार से है। 1 2 3 4। लेजिम की ओर ध्यान देना है। 2 3 4। 1 2 3 4। 1 2 प्लस हम 1 2। ओके बच्चों, अभी हमने 2 आवाज सीख लिया, 4 आवाज सीख लिया। अब हमें दक्कन लेजिम का पहला प्रकार शुरू करना है जिसका नाम है 8 आवाज। पहले मैं पूरी कार्रवाई बता देता हूं और उसके बाद रुकावट से एक एक अंक की कार्रवाई आपको बताऊंगा। सबसे पहले मेरे लिए ऑर्डर 8 आवाज शुरू कर। 1 2 3 4 5 6 7 8। 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2। अब यही काम रुकावट से मैं करने जा रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। 4 आवाज की कार्रवाई आपको मालूम है। 1 2 3 4। अभी 5वें अंक पर आपको लेजिम जो बंद अवस्था में है उसको ऊपर ले जाकर बस खोलना है। ये देखिए सिंपल सा काम। यहाँ से लेजिम ऊपर आपको खोलना है, बड़ी वाली डंडी पीछे की तरफ और छोटी वाली डंडी आगे की तरफ उड़ेगी। लेकिन इसको ले जाते वक्त आपको घुमाना है। 5 फिर से एक बार देखिए। 5। अब आपको घर पर क्या करना है, मैं जानबूझकर इधर मुंह करके बता रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा समझ में आए। यहाँ पर दाहिनी ओर से लेजिम आपको ऊपर ले जाता वक्त देखो पीछे वाली डंडी मैंने, छोटी वाली डंडी मैंने पीछे ली है क्योंकि उसको मुझे घुमाकर आगे लेकर जाना है और बड़ी वाली डंडी पीछे है। ये देखो 5
प्रैक्टिस करते हो घर पर आपने ऐसे ही करना है। यहाँ से ऊपर ले जाते वक्त दाहिना हाथ, खाना खाने वाला हाथ, ये पीछे लेकर जाना है और बायां हाथ आगे और इसको ऊपर घुमाना है। 5, ये 5 काउंट समझ में आया। उसके बाद छठे अंक पर बगल में, बाई और बगल में बंद करना है। 7 को दाहिनी ओर आपको खोलना है, 7, 8 को बंद। फिर से एक बार, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7। तो इस प्रकार से वो होगा। एक काम फिर से एक बार देखिए। 8 आवाज ताल से शुरू। जब आपकी लेजिम जहां पर जाएगी, आपकी नजर, आपकी मुंडी भी उधर जाएगी। तो कैसे ध्यान देना है। 1 2 3 4 5 6 7 थम 1 2। जब थम ये कार्रवाई होती है तो लेजिम उधर ही 2 आवाज करना है, बोलकर 1 2 में बंद करना है। ओके। दक्कनी रिज्म का अगला प्रकार हम लोग करने जा रहे हैं आगे पाव। तो आगे पाव ये प्रकार पहले मैं पूरा करके बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। मेरे लिए ऑर्डर क्लास आगे पाव प्रकार ताल से शुरू। 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2। आगे पाव इस प्रकार के लिए पहला अंग जो है, चाहे 4 अंग वाले, ये इसी प्रकार से करना है। 1 2 3 4। 8 आवाज में 5वां अंग, जिस प्रकार से आप लेजिम को ऊपर ले जाकर घुमाते थे, हाथ की कार्रवाई वैसी ही है। बस आपने अपना दाहिना पाव 5वें अंग पर आगे लेकर आना है और छठे अंक 5वें अंक पर जब उसको आप खोलोगे तो पीछे वाले पैर एड़ी पर एड़ी आपको उठानी है। इसे एक बार देखिए। 5 यहाँ से देखिए। 5 छठे को बंद करना है। 6 7वें अंक पर दाहिना पैर जो आगे लेकर गए हैं उसको फिर से जगह पर लाना है। लेजिम दाहिनी ओर खोलनी है। 7 8 को बंद। 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 कम 1 2। एक प्रकार और एक बार 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 7 कम। ओके। तो अब हमें करना है पीछे पाव, इसके आगे वाला प्रकार। तो आइए देखते हैं पीछे वाला प्रकार कैसे करना। पहले मैं ताल से बताऊंगा और उसके बाद रुकावट से। सबसे पहले मेरे लिए ऑर्डर पीछे वाला प्रकार ताल से शुरू। 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2। ओके। पीछे पाव प्रकार में जो एक अंक है, उस एक अंक में हमें दाहिना पाव पीछे लेकर जाना है और लेजिम हमें वहां पर उस पैर की तरफ खोलना है। बस ये ध्यान में रखना है कि हमारे हाथों की पोजीशन जो है वो यहाँ पर चेस्ट तक जाएगी और इसके बाद यहाँ पर आकर खुलेगी। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, यहाँ से पाव पीछे ले जाते हैं लेकिन हाथ जो है यहाँ से नीचे से लेकर जाते हैं। तो वो हमें नहीं करना है। मैं जानबूझकर यही प्रकार यहाँ पर मुँह करके बताता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ध्यान दीजिएगा। एक जो हाथ है हमें यहाँ से ऊपर ले जाकर यहाँ पर नीचे जाकर खोलना है, यहाँ से नहीं, हमें यहाँ पर आकर खोलना है। 1 2 में बाई तरफ बंद। तीसरे अंक पर पाव आगे आएगा और दाहिनी तरफ लेजिम खुलेगा। 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8। यही प्रकार ताल से एक बार ध्यान से देखिए। 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 ओके। इसके बाद वाला जो प्रकार है उसका नाम है कदम ताल। संचल में जो हम लोग कदम ताल करते हैं वैसा ही काम होगा। पहले पूरा प्रकार मैं ताल से बताऊंगा, उसके बाद रुकावट से। मेरे लिए हुक्म। कदम ताल प्रकार ताल से शुरू।
3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ये काम होगा। लेजिम का काम वैसे ही काम शुरू होगा। अभी देखो एक एक अंक बता रहा हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 इस प्रकार से। यही काम ताल से कैसे होगा? शुरुआत होगी राइट लेग से। हम लोग संचालन की शुरुआत में बाएं पैर से शुरुआत करते हैं, लेकिन लेजिम के कदम ताल में हमें दाहिने पैर से शुरू करना है। ध्यान से फिर से एक बार देखिए। कदम ताल प्रकार ताल से शुरू।